दोस्तों नमस्कार। myself Dr. Chandrasekhar Bhatia from Mohan Village Mohan, डिस्ट्रिक्ट हुशियारपुर। आज हम अपनी वार्तालाप जारी रखेंगे। आज हम बात करेंगे कफ की। अमेरिका में 30 करोड़ के लगभग पेशेंट आते हैं इस कंप्लेंट से डॉक्टर के पास। तो कफ को हम डिवाइड करते हैं 3 हिस्सों में। जो कफ जकड़न होती है वो लेस देन 10 कहते हैं एक्यूट कफ, और उसमें दरम्यान होती है सब एक्यूट कफ। और 3 हफ्ते से 8 हफ्ते के बीच में उसको बोलते हैं सब एक्यूट कफ। 8 हफ्ते के बाद बोलते हैं क्रॉनिक कफ, पुरानी खांसी बोलते हैं उसको। तो एक्यूट कफ के मेन कारण होते हैं वायरल इन्फेक्शंस, जैसे कि कोरोना वायरस, राइनो वायरस, जो अपर रेस्पिरेटरी सांस की नालियों की इन्फेक्शन हो जाती है और लंग में इन्फेक्शन हो जाती है, उसको ब्रोंकाइटिस बोलते हैं। तो उससे और कौन सी बीमारी होती है? एलर्जिक राइनोसाइनसाइटिस, निमोनिया, मेडिकेशन के साइड इफेक्ट, जहाँ फेफड़ों में पानी भर जाना, उससे एक्यूट कफ हो जाती है। हमें सबसे पहले पहचाना होता है को लाइफ थ्रेटनिंग की कंडीशन ना हो, जानलेवा बीमारी ना हो। तो देखना है साथ में फीवर है, सांस तो नहीं चढ़ता, छाती में दर्द नहीं होती, तो फेफड़ों का एग्जामिनेशन करना है, हार्ट का एग्जामिनेशन करना है। कोई सीरियस फेफड़ों की बीमारी ना हो, दिल का रोग ना हो, तो आपको पता चल जाएगा पूरी हिस्ट्री लेने से। तो यदि पेशेंट का बुखार, दिल की धड़कन 100 से ज़्यादा हो, रेस्पिरेटरी सांस लेने की मकदार 24 से ज़्यादा हो पर मिनट, या टेम्परेचर 100.4 डिग्री फ़ारेनहाइट से ज़्यादा हो, जहाँ जब आप लंग का फेफड़ों का एग्जामिनेशन करते हैं तो आपको रेल जैसे बाल घिसने की आवाज़ आती है, ऐसी आवाज़ ना आती हो सांस अंदर जाने से। तो और जो ईगोफोनी ना हो और डेक्टर फ्रेमिटेस ना हो, तो बेहोश ना हो, यदि ऐसी ये बातें पाई जाती हैं तो उसका एक्सरे कराना चाहिए। तो जब एक्यूट कफ दिल की बीमारी, जहाँ फेफड़ों का रोग ना हो, तो उस
उसमें वायरल कॉज होता है, उससे जिससे ब्रोंकाइटिस हो जाती है या साइनसाइटिस होती है। तो उसके कौन कॉज होते हैं? कोरोना वायरस, राइनो वायरस, जो कॉमन कोल्ड होते हैं। तो इन्फ्लुएंजा की शक तब हो जाती है यदि यकदम ज़्यादा फीवर हो जाए 105 के करीब, और मांसपेशियों में दर्द होने लग जाए। तो इन्फ्लुएंजा का सीजन चलता हो, जैसे अर्ली स्प्रिंग हो या पतझड़ हो। तो और कोविड का भी टेस्ट करना चाहिए। तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी हो सकती है। तो जब जो वायरल कॉज होते हैं ब्रोंकाइटिस के या अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के, तो उसमें खांसी अपने आप ठीक हो जाती है 2-3 हफ्ते में, यदि चलती रहे। जो एक बार ठीक होने से बाद एकदम फीवर फिर ज़्यादा हो जाए, जहाँ खांसी के साथ बलगम आने लगे, वो पीली होने लग जाए, तो हमको बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने का खतरा पड़ जाता है। तो उसमें आपको एंटीबायोटिक देनी चाहिए। तो मेडिकेशन वगैरह भी चेकअप कर लेनी चाहिए, क्योंकि जितने भी प्रिल होते हैं, एस इनहिबिटर दवाई का ग्रुप होता है, ब्लड प्रेशर के लिए भर्ती जाती हैं, दिल फेलियर होने के लिए भर्ती जाती हैं। तो वो 20% पेशेंट में खांसी हो जाती है। तो उसमें होता है कि क्या ब्रेडिकाइनिन एंजाइम होता है, वो कम्युनल हो जाता है लंग्स में, जिससे कम होती है। तो वो ड्राई होती है। तो 1-2 हफ्ते जब रहते हैं, दवाई शुरू करते हैं, उससे खांसी हो जाती है। तो कई बार कई महीने लग जाते हैं थोड़े से पेशेंट में, पर मेजॉरिटी में 1-2 हफ्ते में हो जाती है। तो जब आपको स्टॉप करते हैं तो थोड़े दिनों में ही खांसी ठीक हो जाती है। तो कौन सी दवाई होती हैं एस इनहिबिटर, जैसे उनके पीछे नाचने में प्रिल लगती है, जैसे कैप्टोप्रिल, लाइसिनोप्रिल, रेमिप्रिल, ब्रेंडोप्रिल, एनाजाप्रिल, एनेलाप्रिल, लास्ट नेम उसके में प्रिल होता है। तो इससे खांसी हो जाती है, इसका साइड इफेक्ट होता है। तो इनकी और दवाइयों का ग्रुप होता है एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर्स। ये वही काम करती हैं जैसे एंजियोटेंसिन इनहिबिटर। तो पर इनसे खांसी नहीं होती, क्योंकि ये लंग्स को बाईपास कर जाती है। तो गोदों पर सीधा असर करती हैं, काम वही करती हैं जो प्रिल करती हैं, और खांसी नहीं होती। जैसे लोसार्टन, ओल्मिसार्टन,
लास्ट नेम उनका सभी का साटन होता है। बेल साटन, अरबी साटन, टेलमी साटन, एजिल साटन, एप्रो साटन। तो सभी में पीछे लास्ट नेम साटन होता है। लोसा, लो, ओल्मी, बेल, अरबी, टेलमी, एप्रो, एजल। तो लास्ट नेम साटन होता है। तो यदि क्यूट कफ का इलाज हमने कुछ नहीं करना है, सिंपली सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट करनी है। जैसे इंश्योरेंस देनी है, एजुकेट करना है पेशेंट को कि आपकी खांसी 2-3 हफ्ते में ठीक हो जाएगी, तो घबराने की कोई जरूरत नहीं है। एंटीबायोटिक नहीं देनी है, उससे नुकसान होता है, बैक्टीरियल रेजिस्टेंस बढ़ जाता है, तो साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिल, कोलाइटिस, बैक्टीरिया की जैसे लैट्रिन वगैरह ज़्यादा आती है, वो काफ़ी खतरनाक भी होती है, वो उसका रिस्क बढ़ जाता है। यदि उसके बाद भी तनाव के बाद भी खांसी बनी रहती है, तो उसको हम पहले एलर्जिक राइनाइटिस, पोस्ट नेजल ड्रिप, जहाँ एस्थमा बीमारी हो सकती है, तो कई बार वायरल इन्फेक्शन के बाद, जहाँ माइक्रोप्लाज्मा इन्फेक्शन के बाद भी खांसी बनी रहती है, तो उसको हम पोस्ट नेजल ड्रिप बोलते हैं। उसमें फर्स्ट नेशन एंटीहिस्टामिन का प्रयोग करना चाहिए। यदि उससे राह नहीं आता, फिर एस्थमा की ट्रीटमेंट ट्राई करनी चाहिए 2 हफ्ते के लिए। उसमें पेशेंट के ब्रीदिंग होगी, बिजली की साउंड आएगी लगातार। तो यदि आपने उसका इलाज कर लिया, फिर भी नाम नहीं आया, तो यदि खांसी, तो एक ट्राई कर लेनी है इनहेल इप्राट्रोपियम की, 1 हफ्ते के लिए, 2 हफ्ते के लिए, वो देख लें। और कारण बोर्डेला पर्टूसिस, काली खांसी बच्चों में ज़्यादा होती है, लेकिन हमें उसकी हिस्ट्री लेना चाहिए। यदि लगातार खांसी आए, वो जैसे दौरे पड़ते हैं, तो इतनी खांसी आएगी, उसके बाद मोल्टी भी आ जाए, तो वो पड़ोसी से हो सकती है, काली खांसी हो सकती है। उसमें हिस्ट्री ले लेनी है, बचपन में टीका लगा है कि नहीं लगा है, तो उसका इलाज फिर उसके हिसाब से करना चाहिए। तो यदि 8 हफ्ते हो गए हैं,
तभी राम नहीं आया कफ को, तो उसको हम क्रॉनिक कफ बोलते हैं। और उसमें से स्टेप वाइज ट्रीटमेंट करनी चाहिए। तो पहले वो हो सकता है पोस्ट नेजल ड्रिप सिंड्रोम या अपर एयरवे कफ सिंड्रोम, UACS। आजकल इसको बोलते हैं UACS। दूसरा कारण हो सकता है गैस्ट्रो इजोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज। एस्थमा हो सकता है जो स्मोकिंग की वजह से हो सकती है, जहाँ दवाइयों का कारण हो सकता है, जैसे लसनोप्रिल और प्रेल। और तीसरा कारण होता है नॉन एस्थमेटिक एसिनोफिलिक ब्रोंकाइटिस। दमा ना हो, वो ईओसिनोफिल बढ़ जाते हैं ब्लड में, उसकी वजह से भी ब्रोंकाइटिस हो सकती है। तो उसके बाद आ जाता है नॉन एस्थमेटिक एसिनोफिलिक ब्रोंकाइटिस को हम पता कैसे लगाएंगे? स्पुटम का टेस्ट कराएंगे एसिनोफिल के लिए, वो ज़्यादा होंगे। और एक्सेल करने को बोलना है, उसमें टेस्ट करना है नाइट्रिक ऑक्साइड का। यदि वो मोर देन 50 के दायरे में आता है तो उससे नॉन एसिनोफिलिक ब्रोंकाइटिस हो सकती है। उसमें आप इनहेल स्टीरॉइड देने हैं 2 हफ्ते के लिए। यदि ठीक रहता है ठीक है, नहीं तो फिर अपनी इन्वेस्टिगेशन जारी रखें। तो थोड़ी हिस्ट्री लेनी है, तो फिजिकल एग्जाम करना है। तो यदि मेडिकेशन की वजह हो तो उसको बंद करना देना है। यदि स्मोकिंग करते हो तो स्टॉप करने को बोलना है। उसके बंद करने से खांसी ठीक हो जाती है तो ठीक है। तो नहीं तो हमने स्टेप वाइज अप्रोच लेनी है। तो अपर एयरवे कफ सिंड्रोम के लिए 2 वीक का ट्रायल करना है। तो इंटरनेजल ग्लूकोकॉर्टिकॉइड स्टीरॉइड्स इनहेलर देना है। तो नॉन एलर्जिक राइनाइटिस यदि हो तो उसमें फर्स्ट जनरेशन एंटीहिस्टामिन देनी है, सुडोएफेड्रिन नीक के साथ सुडोएफेड्रिन, क्लोरफेनामीन, ब्रोमफेनामीन, डेफेनहाइड्रामीन जैसे बेनाड्रिल के साथ मिलाकर देना है सुडोएफेड्रिन। यदि फिर भी ठीक नहीं होता है तो अस्थमा को कंसिडर कर लेना है। तो एक इसको बोलते हैं कफ वेरिएंट एस्थमा। एस्थमा जिसमें कफ हो, वो अपने स्पेरोमेट्री करनी है। तो ब्रोंकियल हाइपर रिस्पॉन्सिवनेस के टेस्ट करने हैं। तो उसमें आप इनहेल स्टीरॉइड का ट्रायल करना है 2 हफ्ते के लिए। यदि ठीक हो जाए तो उसका ट्रीटमेंट जारी रखना है। यदि नहीं ठीक हो तो नेक्स्ट स्टेप होता है गॉड की ट्रीटमेंट करनी है। आपने बिना को टेस्ट किए पीरिक वैसे ही ट्रायल करना है। प्रोटॉन पंप इनहिबिटर जैसे प्रेलोसेक
देनी है 2 हफ्ते के लिए। तो यदि आराम आ जाता है खांसी तो उसका गैस्ट्रो रिफ्लक्स की ट्रीटमेंट जारी रखनी है। तो यदि उससे फर्क नहीं पड़ता है तब और कारणों के लिए इन्वेस्टिगेशन करनी है, एडवांस इन्वेस्टिगेशन। तो उसको हम बोलेंगे अनएक्सप्लेन्ड क्रॉनिक कफ। क्रॉनिक कफ हो बिना किसी कारण के, तो उसमें डिटेल टेस्ट वगैरह करने हैं। तो डेक्स्ट्रोमेथोर्फामिन, टॉपिकल एनेस्थेटिक्स, बेंजोनेडेट, वो ट्राई कराना है। गाबापेंटिन ट्राई करानी है। तो गाफेनेसिन ट्राई करानी है, जिससे कफ कम हो जाएगी, जिससे प्रोडक्शन कम हो जाएगी। कोडिन भी ट्राई करानी है, उसके साइड इफेक्ट देख लेने हैं। तो डिटेल टेस्टिंग कौन सी होती है, वो यदि ना आराम आए, कारण नहीं पता चला, तो तभी करनी है। तो अब गांव में बैठे नहीं करेंगे, वो पेशेंट को रेफर कर देना है स्पेशलिस्ट के पास, वो उनको टेस्ट करा करने देने हैं। तो बहुत से वजह तो कौन कारण जो हैं वो आपको बता दिए हैं, पता चलेगा और ठीक हो जाएंगी। बहुत कम लोगों का में पता नहीं चलता, तो उनको स्पेशलिस्ट के पास भेज देना है। जैसे आपको हिस्ट्री से अंदाजा पर लगेगा कौन सी बीमारी है, तो वो कराएंगे। ओवेरियम इसको मेरिट्स फॉलो भी कर सकते हैं, ब्रोंकोस्कोपी कर सकते हैं, इकोकार्डियोग्राफी कर सकते हैं। तो वीडियो स्क्लेरोस्कोपी फॉलो करने समय कर सकते हैं। हाई रेजोल्यूशन सीटी कर सकते हैं। 24 आवर स्पेशल पीएच की मॉनिटरिंग कर सकते हैं। साइनस की इमेजिंग कर सकते हैं। तो वो उनका काम है, वो आपका काम नहीं है। तो यदि पेशेंट इम्यून कॉम्प्रोमाइज हो, जैसे कैंसर की ट्रीटमेंट ले रहा हो, तो उन लोगों में आपको इन्फेक्शन की ज़्यादा शक करनी चाहिए। तो एंटीबायोटिक देने में परहेज नहीं करना चाहिए। तो उनमें आम बैक्टीरिया के अलावा फंगस इन्फेक्शन भी हो सकती है, साइटोमेगालोवायरस हो सकती है, मैरीसेला हो सकता है, हर्पी वायरस हो सकती है, नोमोसिस्टिक जेरोवाई इन्फेक्शन हो सकती है। तो और टीबी भी हो सकती है और एचआईवी इन्फेक्शन हो सकती है। तो उनको आपने जल्दी से
स्पेशलिस्ट के पास भेजना है। तो दूसरा टॉपिक है आज के लिए हेमेप्टाइसिस, खांसी के साथ खून का आना। तो ये सांस की निचले की नालियां होती हैं उनमें से आता है। तो एक्यूट ब्रोंकाइटिस सांस की नालियों की इन्फेक्शन सबसे कॉमन कारण है। यदि खून ज़्यादा ना होता हो और अपने आप बंद हो जाए तो ये एक्यूट ब्रोंकाइटिस के होती है। वो सबसे कॉमन कॉज है। तो उसका वो थोड़ा लाग सी आती है तो अपना बंद हो जाता है। तो बहुत सीरियस भी कारण होते हैं इसके। वो कौन से होते हैं? ब्रोंकाइटिस होती है। वो जैसे सांस की नाली एंड में जाकर फैल जाती हैं, उसको ब्रोंकाइटिस बोलते हैं। कैंसर भी हो सकता है, या टीबी हो सकती है, या प्राइमरी एम्बोलिज्म, जो ब्लड क्लॉट हैं चले जाते हैं लंग्स में, और लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर और हार्ट फेल भी हो सकता है। तो रेयर बीमारी है एंटीग्लोमेरुलर बेसमेंट मेम्ब्रेन एंटीबॉडी डिजीज, उसको गुडपास्चर सिंड्रोम बोलते हैं। तो ये रिसेप्टर होते हैं, तो किडनी में होते हैं, लंग में होते हैं। तो एंटीबॉडी अटैक करती हैं इस पर, उससे पेशाब में खून आने लगता है, तो फेफड़ों में से भी खून आने लगता है। और हमारी ग्लोमेरुलोमेटोसिस मेनिंजाइटिस, ये फेफड़ों में बीमारी होती है और गुर्दों में भी होती है। तो वो रेयर डिजीज है। तो आपको जब यदि खून के खांसी के साथ खून आए तो उसको इमरजेंसी होती है, उसको अर्जेंट देखना चाहिए। तो हिस्ट्री लेना चाहिए कि एपिटैक्सिस ना हो, या पेट से खून आता, मैदे से खून आता हो, वो फेफड़ों में चला जाएगा आपको देखना चाहिए। छाती का एक्सरे लेना चाहिए। तो यदि उससे नहीं पता चलता हो, चेस्ट सीटी भी करानी चाहिए। यदि फिर भी ना पता चला है तो ब्रोंकोस्कोपी करने के लिए रेफर कर देना चाहिए। तो तीसरी बात करेंगे डिस्निया, सांस का चढ़ना। ये भी एक कॉमन सिम्टम है जिसकी वजह से काफ़ी लोग डॉक्टर के पास जाते हैं। तो एक तिहाई पेशेंट 65 से ऊपर होते हैं। तो
जब हम हॉस्पिटल में दाखिल हैं, पेशेंट की बात करें तो वो उनमें सांस चढ़ने की बीमारी बहुत 50% पेशेंट में होती है। इसके कारण मल्टीपल होते हैं। तो पेशेंट को ज़्यादा दिक्कत आती है सांस लेने में। पेशेंट को कई बार बोलता है, जैसे एयर हंगर होती है, तो एयर में की डैमेज और इरिटेशन हो सकती है। तो कई बार फंक्शनल स्टेटस से पूर हो, उससे बढ़ जाती है। कई बार मेडिकेशन का इफेक्ट होता है, कई बार ऑक्सीजन लो हो और कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा हो ब्लड में, उससे सांस लेने में दिक्कत आ सकती है। हिस्ट्री और फिजिकल एग्जाम तो बहुत ज़्यादा महत्व रखता है। तो सबसे पहले आपने ये देखना है सांस लेने में क्या तकलीफ है, उसे पेशेंट कैसे बताता है। यदि कहता है उसको टाइटनेस है, छाती जकड़ना है, तो वो ब्रोंको कंस्ट्रक्शन हो सकती है, जैसे एस्थमा। यदि बोलता है मेरा सांस घुट रहा है, जैसे किसी ने गला घोंट दिया है हो, तो वो हार्ट फेल हो सकता है। यदि उसको सांस एयर हंगर हो, जहाँ डीप डीप ब्रेथ नहीं ले सकता, उसमें दिक्कत आती है। तो वो उसकी ज़्यादातर वजह होती है फेफड़ों में ज़्यादा हवा भर जाना, जैसे COPD में जो सिगरेट ज़्यादा पीने से बीमारी होती है, उसमें हाइपर इन्फ्लेशन हो जाती है। उसमें डीप सांस को नीचे नहीं ले जा सकता, ऊंचे ऊपर ही सांस आती है। तो और हमारी होती है पल्मोनरी फाइब्रोसिस, तो लंग सिकुड़ जाता है, तो उससे भी एयर हंगर हो जाती है, डीप ब्रीथ नहीं कर सकता। तो यदि एक्सरसाइज के करने से सांस चढ़े, तो वो एक्सरसाइज इंडिविजुअल एस्थमा हो सकता है और हार्ट फेलर हो सकती है। सीजनल या डायनल डिस्निया हो, तो वो अस्थमा की निशानी होती है। तो यदि सर्दियों में ज़्यादा खांसी आए, तो सिगरेट पीता हुआ आदमी, वो उसमें COPD की निशानी होती है, जो सिगरेट से बीमारी होती है फेफड़ों की। यदि पेशेंट के साथ चेंज हो खांसी भी, तो वो भी किसी न किसी बीमारी को के लिए क्लू होता है, जैसे ऑर्थोपेनिया, लेटने से खांसी ज़्यादा सांस चढ़े, तो उसको
निशानी होती है हार्ट फेलियर की। लाइंग डाउन के साथ यदि सांस ठीक हो जाए उसको प्लेटिपनिया ऑर्थोडियोक्सिया बोलते हैं, और निशानी होती है हेपेटोपल्मोनरी सिंड्रोम, जहाँ वो दिल में छिद होता है जैसे पेटन फोरामन वेल, उसकी निशानी होती है। और यदि एक साइड को लेटने से सांस ज़्यादा चढ़ता है तो उसको ट्रेपोपनिया बोलते हैं। वो हार्ट फेलियर की निशानी होती है, जहाँ डायफ्राम का पैरालिसिस हो सकता है, या सीवियर ट्राइकैस्पर रिगार्डिएशन की निशानी होती है। तीनों में से कोई एक हो सकता है। ये रात को सांस चढ़े तो वो निशानी होती है एस्थमा की, हार्ट फेलियर की और GERD की। तो यदि झुकने से, आगे को झुकने से, लीनिंग फॉरवर्ड, आगे झुकने से, जहाँ शूलेस टाई करने से, उसको कहते हैं बैंडोपनिया, तो वो निशानी होती है हार्ट फेलियर की। तो इसमें पूछना चाहिए और साथ में क्या सिम्टम है। यदि साथ में कफ आती है और उसके साथ बलगम भी आती है, पीली बलगम आती है, तो निशानी होती है COPD की या निमोनिया की। यदि कफ ड्राई है तो वो पल्मोनरी फाइब्रोसिस हो सकती है, या फिर कफ वेरिएंट एस्थमा हो सकता है। तो नोक्टर्नल कफ बोल दिया मैंने पहले, GERD और एस्थमा हो सकता है। यदि साथ में चेस्ट प्रेशर हो या चेस्ट टाइटनेस हो तो वो दिल का दौरा हो सकता है, जहाँ फेफड़ों में ब्लड क्लॉट के चले जाना हो सकता है, PE। एक तरफा छाती में दर्द हो और प्लूराटिक चेस्ट पेन हो तो वो PE हो सकती है। फेफड़ों में ब्लड क्लॉट का चले जाना, या निमोनिया, या प्लोर बेस्ड कंडीशन हो सकती है, जो नोमोथोरस हो सकती है। तो उन्हें क्या क्या करना है, आपने हिस्ट्री ले ली तो उसके बाद आपने ऑक्सीजन सैचुरेशन चेक करनी है, पल्स ऑक्स, हीमोग्लोबिन और ECG और चेस्ट एक्सरे करना है। तो BNP टेस्ट करना है। यदि BNP नॉर्मल हो तो उससे हार्ट फेलियर रूल आउट हो जाएगा। तो D-dimer भी चेक कराना है। तो इकोकार्डियोग्राफी कराना है यदि आपको शक पड़े कि दिल की बीमारी है। तो कई बार एक्यूट डिस्निया हो, यकदम सांस लेने में दिक्कत आए, तो अपने पॉइंट ऑफ केयर लंग अल्ट्रासाउंड भी कर लेनी है, और उससे जल्दी प्रोफ्यूजन लंग डिजीज या ARDS या नोमोथोरस का, निमोनिया का पता चल जाता है। एडवांस इमेजिंग तभी करनी चाहिए यदि चेस्ट एक्सरे या शुरू की टेस्ट करने से ना पता चले। कार्डियोपल्मोनरी टेस्टिंग आपने नहीं करनी है, तो
वो लंग्स पे हिट करेगा। तो कार्डियोलॉजिस्ट के या पल्मोनोलॉजिस्ट के पास भेज देना है, वो अपने आप जो टेस्ट हैं वो कर लेंगे। इलाज क्या करना है, तो जो भी अंडरलाइंग जिस बीमारी की वजह से सांस चढ़ता हो उसका इलाज करना है। तो साथ में प्रॉब्लम्स भी देखनी है। तो वो स्पेशलिस्ट का काम है। तो आप क्या कर सकते हैं, तो नॉन फार्मास्यूटिकल मेथड है अपने, जैसे पर्स लिप ब्रीदिंग, डायफ्रामेटिक ब्रीदिंग, हैंडल फैन कंट्रोल कर सकते हैं। या डिवाइसेस जो ज़्यादा इन्वेसिव नहीं होती तो मिल जाती हैं, जिससे हेल्प मिल सकती है। तो नेबुलाइजर है तो उससे ज़्यादा मिल सकती है। या पुरानी रिहैब करने से पैसा पैदा हो जाता है, जिसमें एक्सरसाइज करते हैं उससे ज़्यादा ही मिलती है। यदि COPD हो बीमारी है तो ऑक्सीजन लो है तो ऑक्सीजन लेने से पैदा हो जाता है। तो यदि COPD बीमारी है, ऑक्सीजन लो नहीं है, उसमें ऑक्सीजन लेने से ज़्यादा फायदा नहीं होता। तो IV मॉर्फिन कई बार काम कर जाती है। तो काफ़ी लो डोज देनी है तो जिससे रेस्पिरेटरी डिप्रेशन ना हो। इनहेल ओपियोइड देने से कोई फायदा नहीं होता। तो एंग्जुलेटिक्स, एंटी डिप्रेसेंट्स, एंडोमेथासिन, नाइट्रस ऑक्साइड, सोडियम बाइकार्बोनेट ऐसी दवाइयाँ देने से कोई फायदा नहीं होता है। आज इतना ही। अगले वीडियो में और सिम्टम की बात करेंगे, जैसे फटीग एंड स्टैमिंग, एग्जॉशन, इंटॉलरेंस डिजीज, SEID ये नई बीमारी है। तो इसके बारे में बात करेंगे अगले वीडियो में। तो आप सभी को बेनती है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ वीडियो को शेयर करें, ताकि अपने डॉक्टर भाई जो गांव में काम करते हैं उनको ज्ञान मिल सके। उनको जो ज्ञान मिलता है उससे वो लोगों का इलाज कर सकें, तो जिससे लोगों की सेवा हो सके। तो जय भीम, जय गुरुदेव, सत श्री अकाल, वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह।